कोरोना वायरस एक महामारी दे तौर ते साड़ी जिंदगी विच कई बदलाव ते चुनौतियां लेके आया है। इन्हां चुनौतियां विचों एक अहम चुनौती डर ते मानसिक तनाव दी है। आम आदमी दे इस डर ते तनाव उत्ते जित हासिल करन लई HDFC परिवर्तन, सत सोसाइटी अते माइंड प्लस ने एकजुट हो के एक मुहिम शुरू कीती है। माइंड प्लस एक ऐसी संस्था है जिहड़ी कि लोगों के मन की तंदुरुस्ती ते खुशहाली लई काम करती है अते समाज दे हर तबके तक अपनियां सेवावां पहुँचाती है। अगे दिखाई जाण वाली वीडियो इस मुहिम का एक हिस्सा है। सानू उम्मीद है कि इस चुनौती विच ये तुहाडा मार्गदर्शन करेगी। हेलो बच्चों, मेरा नाम दीप सिंह है ते ये वीडियो स्पेशली तुहाडे लई बनाई गई है क्योंकि मैं सुनिया तुसी बहुत ज़्यादा बोर हो रहे हो, है ना। ते फिर असी माइंड प्लस वाली टीम ने सोचा कि बच्चिया नूं कुछ ऐसियां चीज़ां दसियां जान जिन्हां नाल उहदा दा बोर्डम घट सके। ओके, सो आपां डिस्कस करांगे कि हुण जदों आपां घर बैठे हाँ, आपां बाहर नहीं जा पा रहे, आपां स्कूल नहीं जा पा रहे, आपां की करिए घर बैठे, है ना। ते दिल नहीं लग रहा, पहला की हुंदा सीगा, सब सवेरे सवेरे उठते सीगे, नहा धो के खाना पीना खा के आपां स्कूल चले जांदे सीगे। उत्थे बहुत सारी होमवर्क भी हुंदा सीगा, मस्ती भी हुंदी सीगी, टीचर भी हुंदे सीगे, यार दोस्त भी सीगे, है ना, मज़ेदार सीगा। ते हुण शायद अपने आस पास उन्ने लोग नहीं है, अपने यार दोस्त नहीं मिल पा रहे, तां फिर आपां की कर सकदे आ। ओके, तां पहली चीज़, पहला तां आपां ना सवेरे सवेरे जिवें उठदे सीगे उत्थे जाण लई स्कूल, आपां फिर उठ्या करीए, ठीक है। उठ के उस तो बाद अगर तां घरे कोई बंदा या घरे पापा मम्मी कोई भी अगर सैर करन जांदा है तां उहनां नाल आपां जरूर जाइए। अगर उह नहीं जांदे तां आपां तां जा ही सकदे आ, है ना। तां घरदिआं तों पुछो, उहनां दी परमिशन लो ते यू नो 5-10 मिनट लई सैर करके आओ। ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਏਗਾ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਜਿਵੇਂ ਘਰ ਬੈਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਤਾਂ ਵੈਸੇ ਹੀ ਨਾ ਬੰਦਾ ਸੇਮ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬੈਠਾ ਬੋਰ ਹੀ ਹੋਏਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਬਾਹਰ ਜਾਣਾ, ਮਤਲਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੂਰ ਨਹੀਂ, ਆਸ ਪਾਸ ਹੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਹੀ 2-3 ਗੇੜੇ ਲਗਾਓ ਅਤੇ 10-15 ਮਿੰਟ ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਘਰ ਆ ਜਾਓ, ਪਰ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਆਸ ਪਾਸ ਹੀ, ਅਗਰ ਘਰ ਦਾ ਵਿਹੜਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੈ ਤਾਂ ਘਰ ਕਰ ਲਓ, ਛੱਤ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਛੱਤ 'ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਓ, ਕੁਛ ਐਵੇਂ ਦਾ ਆਪਾਂ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਅਗਰ ਸੈਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਭੱਜਣਾ ਹੈ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ, ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਮਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਆਪਾਂ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਓ ਘਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅਗਰ ਜਲਦੀ ਉੱਠੇ ਹੋ, ਨੀਂਦ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਹੋਰ ਸੋ ਜਾਓ। ਅਗਰ ਨਹੀਂ ਸੋਣਾ ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੀ ਕਰੋ, ਮੰਮੀ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਉਹਨਾਂ ਜਾਂ ਪਾਪਾ ਕੋਲ ਜਾਓ, ਦੋਨੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਕਾਰ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋਣਗੇ, ਰਾਈਟ। ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਹੁਣ, ਜਾਂ ਤਾਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਮੀ ਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਹੱਥ ਵਟਾ ਲਿਆ, ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਕਰਵਾਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਮਨ ਲੱਗੇ। ਹਾਂ, ਮੈਂ ਮੰਨਦਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੋਰਿੰਗ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੰਮੀ ਜਿਵੇਂ ਰੋਟੀ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਹ ਹੈ ਉਹ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨਾ ਕਦੀ ਕਦੀ ਮਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਬਟ ਆਪਾਂ ਟਰਾਈ ਕਰਕੇ ਦੇਖੀਏ, ਹੈ ਨਾ, ਕਿ ਉਹ ਆਟਾ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੋਲ ਗੋਲ ਗੁੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਟੇਢੀ ਮੇਢੀ ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ ਯਾਰ। ਮਤਲਬ ਆਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਹੋਲੀ ਖੇਡ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਨਹੀਂ, ਆਈ ਮੀਨ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ। ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਗੋਲ ਗੋਲ ਰੋਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਕਿਵੇਂ ਦੀ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਟੇਢੀ ਮੇਢੀ ਬਣੇਗੀ, ਨਕਸ਼ਾ ਬਣੇਗਾ, ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੋਲ ਬਣਾਉਣੀ ਆਏਗੀ, ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਆਏਗਾ। ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਡਰਾਇੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, ਰੋਟੀ ਬਣਾਉਣਾ ਵੀ ਡਰਾਇੰਗ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਰਿਓਨਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਦੇ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਥੇ ਆਪਾਂ ਵਿਹਲੇ ਨਾਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੈ ਨਾ। ਪਰ ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਮਜ਼ਾ ਕਰਨਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾ ਕਰਨ ਦਾ ਆਏਗਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜਾਏਗਾ, ਤਾਂ ਮੰਮੀ ਦੀ ਵੀ ਹੈਲਪ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਵੀ ਦਿਲ ਲੱਗਿਆ ਰਹੇਗਾ। ਤਾਂ ਇਹ ਕਰਨਾ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਰੋਟੀ ਰੋਟੀ ਖਾ ਕੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਤਾਂ ਮੈਡਮ ਨੇ ਕੋਈ ਲੈਸਨ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਉਹ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਨਸਰਸ ਲਿਖਣੇ ਨੇ ਕਾਪੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਕਰਨਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ ਲੈਸਨ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਲੈਸਨ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਸਿੱਖੇ ਨੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਆਪਣੀ ਕਾਪੀ ਨੇ, ਬੁੱਕਸ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੇਖੀਏ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ, ਯਾਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਉਹ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਦੇਖੋ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀਗਾ,
वही सेम चीज़ समझ आ रही है या कुछ वखरा भी महसूस हो रहा है? फॉर एग्जाम्पल, तुसी पंजाबी दी कॉपी खोली या पंजाबी दी बुक खोली, कोई कविता है, ठीक है, उसनों पढ़ के देखो, वो किवें दी महसूस हो रही है, वो किवें दी लग रही है, ठीक है, या फिर कोई कहानी है, कहानी तुसी दोबारा अपनी पढ़ सकते हो, है ना, पंजाबी दियाँ। ते अगर तुहानू मैथ पसंद है तो तुसी मैथ दियाँ जिहड़ियाँ बुझारतां ने ना, वो रोज़ अपनी लाइफ दे विच भी लभ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल जिमें कि फिर मैं रोटी वाली एग्जाम्पल दिना, जिमें कि सोचो अगर 30 सैकेंड दे विच एक रोटी पकदी है तो 10 मिनट दे विच किन्नियां रोटियां पकदियां होणगियां, ठीक है, तो अपनी लाइफ दे रिलेटेड बुझारतां पाण दी कोशिश करो, नवी नवी बुझारतां लभो, फिर उन्हों सॉल्व करो, ठीक है, ये बहुत फन होंगे, ठीक है, ये बहुत मज़ा आएगा। तो एवें एवें अगर तुम मैथ पसंद है तो वो रिलेटेड बुझारता लभो, अगर तुम साइंस पसंद है तो वो रिलेटेड बुझारता लभो, जिमें कि सूरज नाल अपन की फायदे होंगे ने, ठीक है, यदा जवाब लभो, तो अपनी बुक दे विच देखो, वो अगर कुछ लिखे है, अगर जवाब नहीं मिल रहे तो अपने क्वेश्चन लिखो, अपनी कॉपी दे विच लिखो, तो जदों स्कूल खुलेगा आप जाके मैडम ने पूछांगे, मैडम ये मैं छुट्टियां दे विच सोचता सीगा ये किवें हुंदा है, किवें हो सकता है, ना आपां करांगे, जरूरी थोड़ी ना कि आपां टेस्ट लई सारा कुछ करना है, आपां मज़ा भी तो लेना है ना, फन भी करना है, ठीक है, तो ये आपां जरूर करांगे। ओके, फिर आपां की करना है, एक सब तो इंपॉर्टेंट गल आपां हुण इत्थे करनी है कि जदों भी तुसी बोर हो रहे हो या कल्ला महसूस कर रहे हो, जदों ये सारे काम हो चुके ने, घर का काम भी हो गया, अपना लेसन भी आपां कर ले, स्कूल का काम भी हो गया, आपां एक कॉपी लभ लो, कोई कोई भी, कोई होमवर्क नहीं दे रहा, एक कॉपी लभ लो, तो उस वक्त जो तुहाडे माइंड विच थॉट चल रहा है, फॉर एग्जाम्पल तुसी सोच रहे हो मैं जदों स्कूल विच बैठदा सी ता मेरा यार चिंटू भी मेरे नाल सेगा, ये तुहाडे मन दे विच चल रहा है, ठीक है, तो इसनों तुसी कॉपी च लिखना है, जो तुहाडे मन दे विच आ रहा है, चाहे वो किसी फ्रेंड दे रिलेटेड कोई विचार आ रहा है, चाहे वो तुहानू कोई पुरानी याद आ रही है किसी यार दोस्त दी, या कुछ भी हो रहा है, वो तुसी कॉपी च लिखना है, ठीक है, ये कॉपी तुहाडी अपनी, ठीक है, तुहानू किसी नू दिखाने की लोड़ नहीं, अगर तुहाडा मन करता है तो दिखाओ, नहीं तो ना दिखाओ, ठीक है, अपनी कॉपी दे विच ये सारियां चीज़ां तुसी नोट करनी है, जो भी तुसी महसूस कर रहे हो, तुसी चंगा महसूस कर रहे हो, तुसी बुरा महसूस कर रहे हो, तुहानू डर लग रहा है, तुहानू चंगा नहीं लग रहा, तां ये लिखो, मैनू हुण चंगा नहीं लग रहा, मैनू कदे कदे डर लगता है, या कुछ भी है, या मैं बहुत खुश हाँ अज, मैं अज मम्मी दी हेल्प की, मैं बड़ा ही मज़ा आया, मैं अज गोल गोल रोटियां बनाइया, मैं अज छत ते चढ़िया ना तो सूरज बहुत ही सोहना लग रहा सीगा, कुछ भी है, कुछ भी है, ये तुहाडी एक पर्सनल डायरी बनेगी, ठीक है, तो ये कॉपी दे अगर तुहाडे कोल अलग तो कॉपी नहीं है तो जिहड़ी तुसी कॉपी यूज करदे हो तो वो पिछे वाले कोई 2-4 पन्ने ले लो, नहीं तो की करो अपनी जिहड़ी कॉपी होंदी है ना वो सेंटर दे विच जिहड़े पेज होंदे ने वो आप कढ सकदे हैं, है ना, तां वो सेंटर वाले पेजों तो शुरू करो ताकि बाद दे विच अगर वो पेज कढ़ने भी पैण तां तुसी वो पेज कढ़ सको, तां उन्हां पेजां ते तुसी ये सारा कुछ लिखिया करो जो भी तुहानू महसूस हुंदा है, ते जदों भी दिन विच एक टाइम आपां ये जरूर करना है, ठीक है, चाहे वो तुसी सवेरे करो चाहे वो शाम नू करो, तां स्टार्टिंग दे विच तुसी ये करो कि तुसी ये वाला काम शाम नू 5 बजे करो, ठीक है, तां उस तो बाद अपना अगर तुहाडे तुहानू कोई होर टाइम पसंद है तो तुसी वो टाइम रख लो, इस तो इलावा फिर आपां एक होर काम करांगे, तां जदों भी रोटी का टाइम हुंदा है बेटा, फिर आपां कोई होर गल्लां बातां नहीं करनियां, आपां एक इंटरेस्टिंग तरीके नाल रोटी खानी सीखनी है, ठीक है, तो जिवें रोटी बनी आई ते पहलां तां अगर तुसी एवें कर सकदे हो कि जदों बन रही है रोटी तां रसोई दे विच जिथे भी बन रही है उत्थे जाओ ते देखो कि किवें हौली हौली रोटी फुल्ली है, चावल है तो किवें हौली हौली पहला गिले गिले सिगे फिर हौली हौली सुक रहे ने, उसनों ऑब्जर्व करने की कोशिश करो, ये देखने की कोशिश करो किवें उहदे विच चेंज आ रहा है, ठीक है, ये एक्टिविटी है, ठीक है, ये इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है, जदों भी
कोई चीज़ बन रही है उदों जाके आपां उसनूं देखण दी कोशिश करनी है किन्ने टाइम 'च बन रही है, किवें हो रहा है, ते देखो सूंघो महसूस करो। अगर जे हले तां गर्म होएगी जदों तुसीं खाण बैठोगे तां की करना है, तां अपने हाथ दे विच रोटी लैनी है तां टच करके देखना है कि वो नरम फील हुंदी है, सख्त है कि किवें दी है। ठीक है, फिर तोड़ के जो खानी है सब्जी या दाल दे नाल तां पहला एक बार सूंघना है कि हाँ किवें दी खुशबू है या किवें दी स्मेल है, चंगी है बुरी है कोई वो जरूरी नहीं है, पर आपां उसनूं सूंघना है, खाना है। फिर जो पहली बाइट लैनी है तां किवें दा फील होया, फिर हौली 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 चबाण तो बाद किवें दा फील होया, फिर जो बिल्कुल अपने मुँह दे विच घुल मिल गई तां किवें दा टेस्ट आ रहा है, फिर उस तो बाद जो अंदर लगा ली तो आपको दोबारा रिपीट करनी है गल। ठीक है, पहला स्टार्ट करना है उसको टच करन तो कि किवें दी टच हो रही है, फिर उस तो बाद जो आप पहली बार खाधी तो किवें दा फील होया, किवें दा टेस्ट आया मुँह दे विच, फिर विच जे जाके 4-5 बाइट तो बाद किवें दा टेस्ट आया, फिर एंड विच जो बिल्कुल घुल मिल गई, बिल्कुल तुसी लंघाण वाले हो गले दे इत्थे तक खा गई है, उदों किवें दा टेस्ट आ रहा है। हौली हौली खानी है, आराम नाल, कोई जल्दी नहीं, कोई काली नहीं। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीज़ों को आपां महसूस करना है, टेस्ट करना है, इंटरेस्टिंग तरीके नाल खानी है, वो बोरिंग तरीके नाल नहीं खानी कि फटाफट खाई तो फर्स्ट आ गए तो वो खत्म करती। ठीक है, तो आप एवें जरूर करांगे। ओके, तो तुम देखियो तुहानू बड़ा मज़ा आएगा ये करके। ठीक है, तो इस तो अलावा की करना है कि हो सकता है कभी कभी एवें हो कि मम्मी पापा सारे घरे ने या होर करदे भी घरे ने, ते किसी ने बाई चांस अगर तुहानू डांटता या यू नो गुस्सा करता तां पहली गल तां बुरा नहीं मनाना। ठीक है, अगर तुहानू बुरा लग भी रहा है तां जिस दे नाल तुहाडी ज़्यादा बनती है मम्मी दे नाल पापा नाल जाके अपना दसो कि मैनू बुरा लग्या या मैनू ऐ जो भी है, कोई गल नहीं। ठीक है, ते अगर उस टाइम तुहाडा नहीं मन कर रहा दसण दा तां बेटा एक काम जरूर आपां करना है, वो जिहड़ी कॉपी बनाई सी ना जिहदे विच आपां अपना सारा कुछ लिखते सीगे, आपां शाम 5 बजे आपां जो भी लिखना है सारे दिन दे भी एक्टिविटीज़ बारे आपां की कीता क्यों कीता किवें कीता, उहदे विच जाके ये चीज़ भी लिखनी है कि अज मैनू बहुत बुरा लग्या या मैनू डांटिया मैनू चंगा नहीं लग रहा, जो भी महसूस हो रहा है, अगर तुहानू गुस्सा आ रहा है या मतलब बहुत ही बेकार फील हो रहा है, उहदे विच ओह सारा लिख दो कि मैनू चंगा नहीं लग रहा, मैनू ये है मैनू वो है, काटे माटे मारन दा दिल कर रहा है, वो भी मार दो। ठीक है, पूरा गुस्सा अपना उहदे विच कढ देना है, आपां अंदर रखना नहीं है। ठीक है, जो भी महसूस हो रहा सारा कुछ उस कॉपी दे उपर। ठीक है, ते इसनू दिखाण दी तुहानू लोड़ नहीं, अगर तुसीं दिखाना चाहते हो तो दिखा दो किसी नू अपना किसी घर दे बंदे नू, बट अगर तुहानू नहीं मन अपने कोल रखो कोई लोड़ नहीं दिखाने दी, पर ये अपने वो विचार जरूर लिखने करने हैं। ठीक है, तो थोड़ा गुस्सा भी ठीक हो जाऊगा, तुहानू भी चंगा लगेगा, ते ये भी नहीं लगेगा कि किसी ने डांटा सीगा। ठीक है, अगर तो जाके किसी नू दसो जिस दे नाल तुहाडी ज़्यादा बनती है घर दे विच मम्मी पापा या दोनों दे नाल, ठीक है कोई चक्कर नहीं, ते अगर नहीं दस पा रहे तो कॉपी दे विच तो जरूर लिखना है। ठीक है, दस पा रहे हो चाहे नहीं दस पा रहे हो, आपां ये जरूर करनी है ये चीज़। ठीक है, यदि तुहानूं चंगा लगेगा, बहुत चंगा लगेगा, उस तो इलावा आपां जिहड़ियां दूसरियां एक्टिविटीज़ सीगियां उन नाल नाल जरूर करनियां ने। ठीक है, तां की सीगियां, पहला आपां रूटीन अपनी जरूर बनानी है, सवेरे सवेरे उठना है, थोड़ा बहुत अगर आपां फटाफट जाके थोड़ी छोटी मोटी दौड़ लगानी है अपने घर दे आले दुआले वो लगाओ। ठीक है, या फिर सैर करो, फिर वापस आके अपने मम्मी पापा का अगर हाथ बटा सकते हो तो ज़रूर बटाओ। ठीक है, ठीक है, एक्सपेरिमेंट करो, रोटी बनाने की कोशिश करो, ट्राई करो कि मम्मी दी हेल्प हो जाए वो। ठीक है, पर अगर डांट दें तो बुरा नहीं मनाना, अपना जाके वो कॉपी दे विच जरूर लिखना है। तो उस तो इलावा मैं तुम्हें दस्या कि तुसी अपनी एक डायरी वैसे ही बनानी है जिदे विच तुसी जो भी करते हो उसके बारे जरूर लिखा करो, दिन दे विच एक बार जो किसी होर भी अपना मन करे तां भी लिख सकते हो। ठीक है, उस तो इलावा आपां गल की अपने लेसन प्लान्स दी कि आपां जो भी सीख रहे हैं स्कूल दे विच या स्कूल तो कोई होमवर्क मिल रहा है
उसनों करने की कोशिश करो, ठीक है। कभी नहीं भी कर पा रहे कोई गल नहीं, पर यह है कि फिर अगले दिन करने की कोशिश करो। पुरानी पुरानी स्टोरीज नू दोबारा पढ़ो, ते तुसीं देखोगे कि पहला तुहानूं किसी होर तरीके नाल समझ आई सी, इस बार कोई नवीं गल समझ आई है उस स्टोरी दे विच, एवें भी लगेगा, ठीक है। जिवें कि किसी किसान की स्टोरी पढ़ी सी, वो पहला तो कुछ होर समझ आई सी, हुण कुछ होर समझ आएगी, ठीक है। या कोई पोएम है, अगर थोड़ा मैथ या साइंस वाला इंटरेस्ट है तो वो रिलेटेड बुझारता बुझण की कोशिश करो। जिवें मैं तुहानूं एग्जाम्पल दित्ती कि 10 सैकेंड दे विच अगर मतलब एक रोटी बनती है तो 30 मिनट या 10 मिनट के किनिया बनगियाँ, ठीक है। नवी नवी बुझारतें लो, क्योंकि अगर आप बाहर जाके ये चीज़ा नहीं कर सकते तो नवी नवी खेडा तो लभ सकते हैं ना घर के, है ना। तो नवी नवी खेडा लभन की कोशिश करनी है। अगर यू नो बोर हो रहे हो तो कोई गल नहीं, बहुत सारे बच्चे ने यार जो हो रहे हैं, पर अपन नवा जरूर ट्राई करना है, अपने वालों पूरी ट्राई करनी है, ओके। ते अगर कोई ऐसी गल है जिहड़ी कि तुसीं किसी दे नाल शेयर नहीं कर पा रहे घर दे विच, ते कॉपी ते भी लिख चुके हो पर मन नहीं लग रहा, ठीक है, अपने टीचर्स नूं किसी तरीके नाल अगर कदी कदी फोन ते गल हुंदी है तां उन्हां नूं जरूर दसो, अपने बारे दसो की करदे हो तुसीं सारा दिन, की महसूस हुंदा है, तां ये जरूर करना है आपां, ठीक है, अपने मन च नहीं रखनी गल, ओके। ऑलराइट, ना फिर अगली वीडियो च आपां मिलांगे जरूर, ठीक है। थैंक यू, बाय बाय।